बारह अगस्त उन्नीस को महाराजा हरी सिंह ने टेलीग्राम्स के तबादला के ज़रिए पाकिस्तान के साथ माहिदा जारिया स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट अमल में लाया जिसका मकसद ये था कि तजारत आमदोरफ्त और डाक तार वगैरह के शबे इसी तरह काम करते रहें जिस तरह बरतानवी हिंद के साथ जारी थे इस तरह पाकिस्तान को रेल डाक तार और दरियाई तजारत पर कंट्रोल हासिल हो गया पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रियासत जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान के माबेन माहिदा जारिया पर बाकायदा दस्तखत हो गए विक्टोरिया शोफील की नज़र में चौदह पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जम्मू कश्मीर स्टेट को वो खुद मुख्तियारी वापस मिल गई जिससे पंद्रह सौ छियासी में अकबर आजम के सामने याकूब शाह चक दस्तबरदार हो गया था रियासत की ये आज़ाद खुद मुख्तियारैसियत सिर्फ तिहत्तर दिन कायम रही इस माहे का पास्तान के कोतान देश हुकुमरानों के हाथों क्या अशू हुआ इस पर आगे चलकर बात करें। इस माहे पर तफसील से रोशनी डालने से पहले आपसे एक दरखास्त है अगर आपने अभी तक जम्मू कश्मीर इनको को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ में घंटी के बटन पर क्लिक करके आल के ऊपर क्लिक करें मज़ीद मालूम के लिए आप हमारी वेबसाइट जम्मू कश्मीर डॉट इनको विजिट कर सकते हैं बारह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को महाराजा हरी सिंह ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों ममालिक से माहिदा जारिया की तजवीज़ पेश की पाकिस्तान ने यह तजवीज़ मंजूर कर ली लेकिन हकमत हिंद ने टालतोल करते हुए यह जवाब दिया कि हकूमत हिंद को खुशी होगी अगर आप या हकमत कश्मीर का कोई वजीर हकमत हिंद से इस माहे पर मजीद बातचीत करने के लिए दिल्ली आए पाकिस्तान ने इस तजवीज़ को मंजूर कर लिया और पहले बारह अगस्त को टेलीग्राम के जरिए और बाद में पंद्रह अगस्त को बाकायदा माहे के तहत पाकिस्तान ने रेल डाक तार के महकमे संभाल लिए लेकिन उसके बाद पाकिस्तान के हुक्मरान लंबी तानकर सो गए और इन तलकार को मजदीद मस्हकम बनाने के लिए कोई कदम नहीं उठाया गया इस इसूरतल पर रोशनी डालते हुए रईस अहमद जाफरी लिखते हैं पाकिस्तान से माह कायम तो हो गया था लेकिन तलकार खुशगवार ना हो सके पाकिस्तानी हुकाम ने अनाज पेट्रोल और दूसरी जरूरिया जिंदगी की रसद कम कर दी अक्तूबर में मैर चंद महाजन कश्मीर के वजर अजम बन गए वह सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके थे पंद्रह अक्टूबर को महाजन ने वजिर बरतानिया से शिकायत की कि हकूमत पाकिस्तान माहिदा कायम पर अमल नहीं कर रही रसद का सिलसिला बंद कर दिया गया है और सियालकोट से जम्मू तक रेलवे का सिलसिला भी मुनता कर दिया गया है इसूताल पर तबसरा करते हुए रॉबर्ट वार्सन लिखते हैं पंद्रह अगस्त को जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान के माबेन माहिदा जारिया पर दस्तख हो गए थे लेकिन अक्तूबर तक हकमत पाकिस्तान के किसी जिम्मेदार अफसर को हकूमत कश्मीर से रबता कायम रखने के लिए भेजने की जरूरत महसूस नहीं हुई अक्टूबर के शुरू में एक सफारतक कर्नल ए एस पी शाह सचिव वजारत खारजा को श्रीनगर की जरूरियात का जायजा लेने के लिए भेजा गया ये मवाद पाकिस्तानी नुमादा था जो पंद्रह अगस्त से आखिर अक्टूबर तक कश्मीर गवर्नमेंट से बातचीत करने के लिए भेजा गया जस्टिस यूसुफ शराफ ने भी मेजर एस पी शाह के मिशन का जिक्र अपनी किताब में इनफाज में किया हुमत पाकिस्तान ने अपने एक इंतहाई नायल ब्यूरोट मेजर एस पी शाह को श्रीनगर भेजा कि महाराजा को अब पाकिस्तान सेलग करने पर आमादा करें वो कश्मीर की सियासत और उसकी बारीकियों से बिल्कुल नावाकफ़ था जस्टिस महाजन और गुपाल स्वामी जैसे आला से मुलाकात करने के लिए मेजर शाह जैसे नाकबिल ना फैम था महाजन ने चंदर शाह के बारे में लिखा कि मेजर शाह में मेरे सबक चीफ जस्टिस का दमाद था अब हकूमत पाकिस्तान में फायज था वो एक हाथ में कोड़ा और दूसरे हाथ में लाख की दस्तवी लेकर श्रीनगर पहुंचा था मेजर शाह श्रीनगर से जाते वक्त यह धमकी दे गया कि महाराजा को जल्द ही अपनी हमाकत पर पछताना पड़ेगा रॉबर्ट वारसन ने एक आला पाकिस्तानी फौज अफसर जिसका नाम जाहिर नहीं किया गया से जून उन्नीस सौ छियासी में लिए गए इंटरव्यू के इकतवात अपनी मशहूर किताब इंडिया पाकिस्तान एंड कश्मीर डिस्ट्यूट में कलम बंद किए हैं बुनियादी तौर पर कश्मीर का मसला महाराजा कश्मीर या भारत में नहीं बल्कि पाकिस्तानी लीजों की अपनी हमाकत में पैदा हो गया था वादी के अंदर खुफिया कार्रवाईयों और सप्लाईज की तरसील में रुकावट और पाकिस्तान की तरफ से हिंदू और सिख तारगिन वतन को कश्मीर के अंदर धकेलने की कार्रवाईों से कबल अज वक्त कश्मीर का मसला खड़ा करके भारत की मुदाखलत का मौका फ़राम किया गया एक और मगरबी मुसनफ लार्ड बेडाउड ने इस सूरत को अपने अल्फ में इस तरह कलम बंद किया है कि हक की तलाश करने वाले किसी भी शख्स को हकूमत पाकिस्तान की तरफ से कश्मीर के साथ किसी भी अला सिती की कोशिश के फकदान का सामना करना पड़ता है दर हकीकत हुकूमतें पाकिस्तान महाराजा कश्मीर पर इकतसादी दबाव बढ़ाकर अपने हक में करने की कोशिश कर रही थी ये सोचे बगैर ही कि इस किस्म के दबाव के असरात खुद पाकिस्तान के खिलाफ जा सकते हैं मुख्तलफ मुसनफिन की राय को देखने और इस माहे पर गौर करने के बाद ये नतीजा खुद किया जा सकता है कि महाराजा हरी सिंह रियासत को ख़ुद मुख्तार रखना चाहता था और उसने पाकिस्तान और भारत से अच्छे तलक्य रखने के लिए माहिदा जारिया की पेशकश की भारत रियासत जम्मू कश्मीर को हड़पना चाहता था इसलिए भारत ने माहिदा कायमा की पेशकश पर टाल मटोल की भारत के पास रियासत में मदाखलत करने के लिए कोई मौका न था जब पाकिस्तान ने माहिदा कायमा पर अमल न किया तो भारत को रियासत जम्मू कश्मीर में मुदाखत करने का मौका मिल गया